हेलो दोस्तों आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में गरीबी से जंग की शुरुआत कैसे करें गांव का एक गरीब लड़का था अरविंद उसका परिवार बहुत साधारण था पिता खेतों में मजदूरी करते और माँ घरों में काम करती थी घर की हालत ऐसी थी कि महीने के आखिरी हफ्ते में रसोई में अक्सर केवल चावल और नमक ही बचते अरविंद बचपन में से देखता आ रहा था कि जब भी पिता थोड़े पैसे कमाते कोई ना कोई बीमारी नुकसान या उधारी उन पैसों को खत्म कर देती। एक दिन अरविंद ने पिता से पूछा पापा हमारे घर में पैसा कभी टिकता क्यों नहीं पिता ने थकान भरी आवाज में कहा बेटा किस्मत ही खराब है पैसा आता है और चला जाता है यह बात अरविंद के दिल में बैठ गई क्या बाकई किस्मत ही जिम्मेदार है सोच में बदलाव की शुरुआत अरविंद को पढ़ाई का बहुत शौक था स्कूल के बाद वह गांव की लाइब्रेरी में बैठकर किताबें पढ़ता अमीर लोगों की जीवनी व्यवसाय की बातें और सफलता के नियम धीरे धीरे उसने समझा कि पैसा खत्म नहीं होता सोच खत्म होती है किताबों से उसने तीन बातें सीखी पैसा बचाने से ज्यादा जरूरी है उसे बढ़ाना पैसे को काम पर लगाओ खुद काम मत करते रहो जो भी मिले उसका एक हिस्सा निवेश करो इन तीन बातों ने उसकी जिंदगी बदलने की नींव रखी पहला कदम छोटा व्यवसाय कॉलेज खत्म होने के बाद अरविंद के पास सिर्फ पांच हजार रुपये थे गांव के लोग हंस रहे थे कि इतने पैसों में क्या करेगा लेकिन अरविंद ने ठान लिया कि अब पैसा उसके लिए काम करेगा उसने गांव में मेले में नींबू पानी की स्टॉल लगाई लेकिन उसका अंदाज अलग था उसने ठंडे पानी में पुदीना बर्फ और साफ बोतलें इस्तेमाल की लोगों को साफ सुथरी और ताजगी भरी नींबू पानी पसंद आए पहले ही दिन में उसने सात सौ रुपये का मुनाफा कमाया उसने दिन, उस दिन उस तय किया कि हर दिन कमाई का बीस टका बचत और दस टका निवेश करेगा धीरे धीरे वह गांव के दूसरे मेलों में फिर शहर के बाजारों में स्टॉल लगाने लगा एक साल में उसने करीब पचास हजार रुपये जमा कर लिए उसने गांव में एक छोटा फूड स्टॉक खोला उसने एक आ, स्थानिक नौजवान को नौकरी दी अरविंद ने सीखा कि अगर पैसा आपके लिए काम करे तो आप कभी खाली नहीं रहेंगे अब वह हर महीने कुछ पैसा म्यूचुअल फंड और छोटे शेयरों में लगाता था उसने पढ़ाई और ऑनलाइन कोर्स से सीखा कि पैसा कैसे बढ़ाया जाता है वह खुद काम भी करता पर साथ ही दूसरों से भी काम था। यही असली स्मार्ट वर्क था महामारी फैल गई बाजार बंद हो बंद हो हो गई, गया। अरविंद के सामने फिर वही सवाल आया अब पैसा कैसे बचाए लेकिन इस बार उसने हार नहीं मानी उसने घर से फूड डिलीवरी शुरू की लोगों के लिए घर का खाना पहुंचाने का काम वह सोशल मीडिया पर प्रचार करता खुद खाना पैक करता और पहुंचाता धीरे धीरे उसकी सेवा लोगों को पसंद आने लगी। महामारी खत्म होने के बाद भी उसने इस काम को जारी रखा और इस आर फूड सर्विस नाम से पंजीकृत कर लिया सोच का विचार अब अरविंद केवल पैसा कमाने के बारे में नहीं सोचता था बल्कि पैसा बढ़ाने और बांटने के बारे में सोचता था उसने गांव के बच्चों को सिखाना शुरू किया पैसा कमाना जरूरी है लेकिन उसे संभलना उससे भी ज्यादा जरूरी है वह हर महीने एक फाइनेंशियल क्लास लेता जिससे लोगों को सिखाता कि कैसे बचत करें, कैसे छोटा निवेश शुरू करें, कैसे खर्च को नियं, नियंत्रण में रखें, और कैसे अपनी सोच को अमीर बनाए उसका मानना था गरीबी जेब में नहीं दिमाग के होती है जब सोच अमीर बन जाती है तब पैसा खुद चलकर आता है अरविंद का मंत्र पैसा कभी खत्म न हो अब अरविंद एक सफल उद्यमी बन चुका था उसने पास उसके पास कई फूड आउटलेट ऑनलाइन सर्विस और इन्वेस्टमेंट थे लोग पूछते अरविंद तुम्हारा पैसा कभी खत्म नहीं होता इसका राज क्या है वह मुस्कुरा कहता, कर मैंने पैसे से प्यार करना नहीं उससे समझना सीखा है मैं खर्च नहीं करता मैं निवेश करता हूँ मैं चीजें नहीं खरीदता मैं अवसर खरीदता हूँ और सबसे जरूरी मैं हर कमाई में से दूसरे के लिए कुछ देता हूँ अरविंद मानता था कि